इस वीडियो में बात करें दोस्तों, अगर आपके पास कोई कंपनी बाइक को अगर इस तरह से दिक्कत आती है, दे सकते हैं अभी आपको हम दिखाएंगे बताएंगे दोस्तों। अगले जो स्पॉकेट होता है ये वाला दे सकते हैं, यहाँ से बहुत बुरी आवाज़ आती है इस तरह से, देखें जैसे लगता है चैन सेट खत्म हो गया, दे सकते हैं ये इस तरह से आवाज़ आती है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम क्या आती है जो देखो अभी आपको हम दिखाएंगे बताएंगे। जो अगला स्पॉकेट होता है इसके जो दांते रहते हैं, दांते बिल्कुल ख़राब हुए पड़े, दे सकते हैं आप। ये देखें ये नया इस तरीके से होता है, आपको हम पुराना भी निकाल के दिखाएंगे। अभी इसे हम फटाफट खोलते हैं दोस्तों। ऐसी दिक्कत जब आती है दोस्तों, अगर आप पहले गियर पे बाइक उठाते हैं, जब बहुत ज़्यादा दिक्कत ऐसी आती है दोस्तों। ऐसी दिक्कत कब आती है जब आपका चैन सेट ख़राब होता है दोस्तों। पर चैन सेट डलवाने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, अगला स्पॉकेट डलवा के आपका काम हो जाएगा, दे सकते हैं। ये स्पॉकेट जेन्युइन मिलेगा आपको 80 या 100 रुपये के आसपास में आएगा, दे सकते हैं आप, हीरो का। तो दोस्तों इसे लगा के ये दिक्कत दूर हो जाएगी, दे सकते हैं। मैंने लगा दिया, ये दे सकते हैं आप। वीडियो कुछ सीखने मिले, वीडियो लाइक करें, शेयर।